लखनऊ में होने वाले यूपी इन्वेस्टर समिट को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम को लेकर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया गया। पुलिस ने विभूति खंड के फेयरफील्ड मैरियट में होटल में कर्मचारियों के साथ सुरक्षा के संबंध में मॉक ड्रिल की और इस मौके पर सीओ गोमती नगर दीपक कुमार और चीफ फायर अफसर अभय भान भी मौजूद रहे। पुलिस फोर्स मौजूद रही। के साथ वीडियो दस्ता और सोशल दस्तों को लेकर ड्रिल की गई। हमारे आने वाले इन्वेस्टर को देखते हुए हम लोग सभी बड़े होटलों की ड्रिल कर रहे हैं ताकि किसी इमरजेंसी पड़ने पे हम वहाँ ठहरे हुए जो गेस्ट हमारे हैं उनको कैसे वैक्यूट करेंगे, कोई शायद इमरजेंसी आती है तो कैसे हम उसको हैंडल करें और कितनी आसानी से कम सभी लोग करके और सभी लोगों को सुरक्षित निकालें।